हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे और बहुत खुश होंगे। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी अपनी दादी नानी वाला नुस्खा जो कि खांसी के लिए बनाया गया था। उन्होंने मतलब सभी की दादी नानी यही नुस्खे अब जमा दी थी। ये पहले पुराने जमाने में डॉक्टर तो होते नहीं थे इतने ज्यादा, और जो होते थे बहुत दूर दूर होते थे, तो घर में ही जड़ी बूटियां तैयार कर दी थी। उसके बाद फिर उन्होंने अपने अपने ट्रीटमेंट चालू किए। वो बहुत अच्छे होते थे। घर बैठे ही खांसी बुखार जुकाम जो भी होता था ना, बिल्कुल खत्म। आज के टाइम में क्या हो गया है, दवाइयाँ ज्यादा हो गई हैं। मेडिकल स्टोर पे लोग जाते हैं, दवाई लेके आते हैं, महंगी महंगी दवाइयाँ होती हैं और असर कुछ भी नहीं होता है। कभी कभी हो जाता है, कभी कभी नहीं होता है। कई बार डॉक्टर के पास जाना पड़ता है, काफी लंबी खांसी हो जाती है। इसीलिए जो आज मैंने जो कफ सिरप बनाया है, अपनी मेरी माँ जी ने बताया था मेरी मम्मी को, तो वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, जो कि मेरी मम्मी हमें भी देती थी। एक दिन में खांसी में ना इतना आराम लग जाता था। जो खांसी खांसते खांसते आंसू निकल जाते थे ना, वो बंद हो जाते थे हमारे। धीरे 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 2-3 दिन में खांसी खत्म, बिल्कुल खत्म हो जाती थी। तो वो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी अपना खांसी का कफ सिरप। तो चलिए देख लीजिए कैसे बनाना है, किस तरीके से बनाना है, फिर आगे हम बात करेंगे। हाँ जी, तो अब देख लेते हैं हमें अपना होममेड कप सिरप बनाने के लिए क्या क्या चाहिए। पहले हम लेंगे हनी। मैंने डाबर हनी यूज़ किया है और आपको जो मर्ज़ी हो वो यूज़ कर सकते हो। काली मिर्च लिए। अब काली मिर्च मैंने इतनी कम क्यों ली है वो मैं बाद में बताऊंगी आपको। उसके बाद हम अदरक लेंगे। अदरक देख सकते हैं आप। ठीक है, अब हमें एक छलनी चाहिए इसके लिए। ठीक है, ये सारी चीज़ें हो गई। अब इसमें कद्दूकस चाहिए। कद्दूकस हमें अपनी अदरक को घिसने के लिए चाहिए। इमाम दस्ता हो तो भी अच्छा है। और एक खाली इस तरह का कोई भी जार। अब मेरे पास आइसक्रीम का जार रखा था तो मैंने उसे ही यूज़ करूँगी। ओके, तो मैंने अदरक घिस ली थी कद्दूकस में और छलनी से छान लिया। ये अदरक निकल चुका है। अदरक निकाल के मैं साइड में रख लूँगी। और ये अदरक जो बची हुई है उसे आप चाय में डाल लें, फेंकें ना इस तरीके से। ठीक है, अब आती है बारीक काली मिर्च पीसने की। अगर आपके पास पाउडर है तो ज़्यादा अच्छा होता है। अब मैंने ये काली मिर्च पीस ली है। अब इन तीनों चीज़ों को मिलाने की बारी है। देख लीजिए, अदरक में मैंने काली मिर्च डाल दी है। सूखी चम्मच यूज़ करें जब भी आप यूज़ कर रहे हो, जितनी बार भी यूज़ कर रहे हो बिल्कुल सूखी चम्मच यूज़ करें। अब मैंने हनी भी डाल दिया है। हनी आपको अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना है, जितना आप बर्दाश्त करते हो। अगर अदरक और काली मिर्च में जो तीखापन होता है, अगर आपके गले को ज़्यादा ना लगे उतने हिसाब से डालें। थोड़ा सा मीठा ज़्यादा हो जाएगा तो कोई बात नहीं है, बट आप उस हिसाब से डालें कि आपको नुकसान ना करे। ठीक है, अब मिक्स कर लें अच्छी तरीके से। अब इसको हमने देख लीजिए, आप पहले देखिए किस तरीके से मिक्स किया है मैंने। बिल्कुल अच्छे से मिक्स करें। अब मैंने छान भी लिया है। मैंने दूसरी छलनी ली सूखी हुई और फिर मैंने छाना। अब मैं जार में पलट रही हूँ। ये हमारा कप सिरप बनके तैयार है, होममेड कप सिरप। अच्छे से हर चीज़ सूखी होनी चाहिए, चम्मच हो जार हो कुछ भी हो, बिल्कुल साफ़ और सूखा होना चाहिए, क्योंकि हमें इसे ड्राई और कूल प्लेस पे रखना है। अब मैंने फॉइल पेपर लगा के इसका ढक्कन से इसे रैप कर दिया है अच्छे से, जिससे ये बिखरे नहीं, जहाँ भी मैं रखूँ वहाँ पे सेफ रखा रहे। हाँ जी, तो कफ सिरप बनाने का तरीका आपने देख लिया है। अब कफ सिरप में मैंने काली मिर्च कम क्यों ली थी, कम इसलिए ली थी क्योंकि मुझे थोड़ा बनाना था। अब थोड़ा क्यों बनाना था, जो हमारे पास जो अदरक थी वो कच्ची अदरक थी। अगर हमारे पास सौंठ होती तो हम थोड़ा ज़्यादा बना लेते, शहद ज़्यादा यूज़ करते, सौंठ मतलब शहद को सौंठ में मिक्स कर लेते, और काली मिर्च का पाउडर होता तो काली मिर्च को, फिर वो एक पेस्ट तैयार हो जाता। पर हमारे पास क्या था कि अदरक जो थी बिना पीसी हुई थी। अगर आपके पास सौंठ हो तो सौंठ से तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो जाता है, थोड़ा ज़्यादा बन जाएगा और वो ख़राब भी नहीं होगा, काफ़ी टाइम तक चल जाएगा आपका। रखे रखो बना के कहीं भी रख दो। पर ये जो होता है ना, इस वाले सिरप को हमें फ्रिज में स्टोर करके रखना पड़ता है। रीज़न सिर्फ यही है कि हमें जो क्या है, हमारी अदरक जो कच्ची थी हम उसे ना काफ़ी टाइम तक नहीं चला सकते। आप हफ्ते 10 दिन के लिए आराम से बना के रख लें फ्रिज में स्टोर करके, फिर दोबारा बना लें। काफ़ी अच्छा है, 2-3 दिन में खांसी एकदम जड़ से गायब हो जाएगी। और चलिए, वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा, जिससे मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आ जाए। खुश रहिएगा, अपना ख्याल रखिएगा, और खांसी अगर बहुत ज़्यादा हो रही हो तो जल्दी से जल्दी कफ सिरप बना लीजिएगा। बाय, मिलते हैं अगली वीडियो में।